1 जुलाई 2022 को भारत ने एक ऐसे हथियार का टेस्ट किया है जिसकी मदद से हम कई खतरनाक हथियार बना सकते हैं। दरअसल स्टेल्थ विंग फ्लाइंग टेस्ट बेड यानी स्विफ्ट ने अपनी पहली उड़ान भर ली है, जो एक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर है और घातक यूसीएवी का स्केल डाउन वर्जन है। इस यूएवी के बेसिस पर एक बड़ा यूसीएवी यानी अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल को बनाया जा रहा है, जिसका नाम घातक है। घातक स्विफ्ट से काफी बड़ा यूसीएवी होगा जो भारत के तेजस फाइटर जेट जितना पेलोड कैरी कर सकेगा। घातक यूसीएवी में लगने वाली सभी टेक्नोलॉजी का टेस्ट करने के लिए इसके स्केल डाउन वर्जन स्विफ्ट को बनाया गया है। स्विफ्ट के सभी टेस्ट हो जाने के बाद घातक यूसीएवी को बनाया जाएगा, जिसकी फर्स्ट फ्लाइट 2025 में होने की संभावना है। घातक यूसीएवी के बन जाने के बाद भारत के पास वो टेक्नोलॉजी होगी जिससे हम स्टेल्थ यूसीएवी और अनमैन फाइटर एयरक्राफ्ट बना सकेंगे और AMCI MK2 और फ्यूचरिस्टिक अनमैन फाइटर एयरक्राफ्ट यानी फूफा जैसे प्रोजेक्ट आसानी से कंप्लीट कर सकेंगे।